हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर रुचिका गर्ग। आज मैं आपको यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस यानी कि महिलाओं में होने वाली पेशाब की दिक्कत के बारे में बताऊंगी। तो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस एज के साथ जो है लेडीज में बढ़ता जाता है। तो कुछ महिलाएं इसे ये सोचती हैं कि नॉर्मल पार्ट ऑफ एजिंग है। मीनोपॉज के बाद यानी रजोनिवृत्ति के बाद यानी माहवारी खत्म होने के बाद इसके इंसिडेंस और ज़्यादा बढ़ते जाते हैं। तो ये एक सोशल स्टिग्मा भी हो सकता है, क्योंकि पेशेंट को एक तो क्वालिटी ऑफ लाइफ उसकी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है यूरिन की दिक्कत की वजह से, और दूसरा उसको आने जाने में भी बाहर थोड़ी हिचक महसूस होती है। तो ये क्या क्या किस तरह की होती हैं और इनका क्या क्या इलाज है मैं आपको बताऊंगी। एक होती है स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस। उसमें मरीज कंप्लेंट करेगा कि जब भी उसे हंसी आती है या खांसी आती है या जब सीवियर कंडीशन हो जाती है तो उसको चलने फिरने में भी छींकने में उसकी यूरिन निकल सकती है, भारी सामान उठाने में। ये जब होता है कि जब हमारी नीचे की जो पेल्विक फ्लोर मसल्स हैं वो भी वीक हो जाती हैं, और जो यूरिथ्रा को सपोर्ट करता है वो एजिंग की वजह से नॉर्मली जब हमारा महिलाओं में एस्ट्रोजन हार्मोन रहता है तो वो इन सब चीज़ों को सपोर्ट करता है, हमारे लिगामेंट्स को। तो मीनोपॉज होने के बाद, रजोनिवृत्ति होने के बाद ये हार्मोन एस्ट्रोजन की कमी की वजह से भी इसका एसोसिएशन है। तो इसके लिए इनिशियली पेल्विक फ्लोर मसल एक्सरसाइजेस बताई जाती हैं, जिन्हें हम कीगल्स एक्सरसाइज भी कहते हैं, और पेशेंट की हिस्ट्री भी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। पहले अगर कुछ ड्रग्स से भी इनिशियली ट्राई किया जा सकता है, हालांकि ड्रग्स इसमें ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, और अल्टीमेटली इसका इलाज जो है ऑपरेशन होता है, जिसमें कि जो एरिया डिसेंड हो गया है, नीचे आ गया है, उसको हम ऊपर सपोर्ट कर दिया जाता है, जैसे कि ट्रांस ऑब्टुरेटर टेप्स, ट्रांस वेजाइनल टेप्स। अच्छा, दूसरी तरह की होती है कि पेशेंट को होगा कि नॉक्चूरिया, रात में वो कई बार पेशाब जाएगा, बार बार दिन में पेशाब जाएगा, अर्जेंसी जिसे कहते हैं, एकदम से उसे टॉयलेट जाने की अर्जेंसी होगी, और कई बार तो ये होता है कि रास्ते में ही उसकी टॉयलेट निकल भी सकती है। दूसरा है कि पेशेंट को लगेगा कि इनकम्प्लीट वॉइडिंग, कि यूरिन करने बैठा ड्रिबल कर रही है यूरिन और वो पूरा ठीक से एम्प्टी नहीं हो पाई है। तो एक होती है फंक्शनल इनकॉन्टिनेंस, जिसकी कुछ कारण होते हैं कि जैसे कि पेशेंट्स हैं उनकी रेस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी है, वो कम चल पाते हैं, उनमें कॉन्स्टिपेशन है यानी कब्ज की शिकायत है, कुछ ड्रग्स की वजह से, कुछ दवाइयों की सेवन की वजह से, कुछ साइकोलॉजिकल भी होता है कि पेशेंट में यूरिनरी लीकेज होता है, नींद पूरी ना होना, या कुछ जिसको हम अच्छा, अब मैं आपको बताऊंगी जो इनकॉन्टिनेंस, ओवरफ्लो इनकॉन्टिनेंस में पेशेंट को बार बार यूरिन आएगी और यूरिन ठीक से एम्प्टी नहीं हो पाएगी। कभी कभी महिलाओं में शरीर निकलने की वजह से, प्रोलैप्स होने की वजह से भी ब्लैडर यानी पेशाब की थैली जो है वो भी नीचे गिर सकती है वेजाइनल वॉल के साथ, तो उसमें भी यूरिन बार बार आएगी। ऐसे पेशेंट्स को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस भी बार बार हो सकते हैं, यूटीआई हो सकता है, जिसमें कि पेशाब में जलन होगी या गर्म पेशाब आएगा, बार बार पेशाब आएगा, रात के समय ज़्यादा पेशाब आएगा। इस केस में हमें डायबिटीज़ भी रूल आउट करना बहुत ज़रूरी होता है, शुगर जिसे हम कहते हैं। दूसरा है अर्ज इनकॉन्टिनेंस भी होता है, और कई बार ये अर्जेंसी जिसे हम कहते हैं, कई बार होता है मिक्स्ड इनकॉन्टिनेंस होगा कि पेशेंट को हंसने, खांसने, छींकने के अलावा जो है दोनों चीज़ें हैं, और अर्जेंसी